लो गाइस, आपने कमेंट किया और मैंने बना दिया। तो गाइस आपका कमेंट तो बहुत सारा आता है, लेकिन मैं उसमें से बस एक ही कमेंट को सिलेक्ट कर पाता हूँ, क्योंकि गाइस मैं दिन का सिर्फ एक ही वीडियो बना पाता हूँ। अगर मैं गलती से 2 वीडियो बना लूँ तो मेरा मोबाइल लैग करने लगता है। ये तो गाइस आपका प्यार है जो कि मैं दिन का एक वीडियो बना पाता हूँ, क्योंकि गाइस अगर आप सपोर्ट नहीं करते तो मैं अपने मोबाइल में बस गेम खेलता, लेकिन गाइस आपने मुझे जब से सपोर्ट करना शुरू किया मैं अपने मोबाइल से सारा गेम डिलीट कर दिया। इसलिए डिलीट किया ताकि मैं आपको डेली वीडियो बना के दिखा पाऊँ। और गाइस चलो मैं आपको कल की बात बताता हूँ। तो मैंने बोला था अगर आपका मोबाइल में 8 बज के कुछ मिनट हो रहा है तो अगर आप अभी मुझे सब्सक्राइब करते हो तो मुझे दिखेगा, क्योंकि गाइस मैं अपने मोबाइल में 8 से 9 बजे तक जो सब्सक्राइबर प्लस होता है उसे ही देखता हूँ। यही बोला तो आप सब ने सब्सक्राइब कर लिया। 1 घंटे के अंदर 200 प्लस सब्सक्राइबर हो गए मेरे। तो गाइस यही तो है आपका प्यार। और गाइस मैंने बोला था कि अगर आपको विश्वास नहीं हो रहा है तो आप कमेंट करो, मैं आपको अभी रिप्लाई करता हूँ। तो गाइस आप लोगों ने